हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार फ्रेंड्स। आप सब कैसे हैं? मेरा उम्मीद और विश्वास है कि आप सभी ईश्वर की कृपा से कुशल मंगल होंगे। फ्रेंड्स, एक यूनिक प्रोडक्ट के बारे में आज जानकारी दूंगा आप सभी को कि आजकल जो है ठंडी के समय में हर किसी को घर पे जो है सर्दी खांसी का शिकायत रहता है। तो सर्दी खांसी जब शिकायत रहता है तो हमेशा जो है जिसको भी सर्दी खांसी होता है उस समय जो है पूरा सर दर्द करता है और सर्द करेगा पूरा एकदम बेचैनी आता है। प्लस दूसरी बात जो है चिड़चिड़ापन भी बहुत बहुत ज़्यादा आता है। तो फ्रेंड्स, मैं इस बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है जिसका नाम है कॉफनिल कॉफ सिरप। आप इसको फ्रेंड्स, कॉफनिल कॉफ सिरप ये इस तरह है, यही डब्बा है। ये देख सकते हैं यहाँ पर एलिमेंट वेलनेस कॉफनिल कॉफ सिरप या और कॉफनिल कॉफ रिलीफ फार्मूला फॉर ऑल काइंड ऑफ कॉमन कॉफ, नो एडेड शुगर। जैसे कि इसमें शुगर वगैरह की जो मिलावट नहीं रहता है और जो है जिन लोगों को डायबिटीज रहता है उन लोगों के लिए भी बहुत बेहतरीन काम करता है, उन लोग भी ले सकते हैं। और 5 साल से आगे कोई भी बच्चा जो है 5 साल से ऊपर के कोई भी लोग जो है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है, बहुत बढ़िया काम करता है और बहुत शानदार इसका रिजल्ट आता है। मैं तो कहता हूं कि आप लोग एक बार जो है यूज करके देखिए और इसका रिजल्ट के बारे में आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि कितना बढ़िया ये काम करता है इसके बारे में। तो मैं बहुत दिन से इसको यूज करता हूँ। जब भी मेरे को सर्दी खांसी होता है मैं इसी को यूज करता हूँ और मेरे परिवार में जब भी सर्दी खांसी होता है तो मैं इसी को देता हूँ परिवार में भी। और बाकी इसके अलावा कोई भी प्रोडक्ट यूज करने के लिए नहीं सलाह नहीं देता हूँ। बहुत बेहतरीन। और मेरे घर में जो है हमेशा जो है ये डब्बा जो है हमेशा रखा हुआ रहता है। हर समय जो है ज़रूरत पड़ता है, कभी न कभी बच्चे लोग को होता है, कभी किसी पापा को होता है, तो कभी मेरी वाइफ को होता है। इस तरह किसी ना किसी को जो सर्दी खांसी होता है तो इसी को यूज करते हैं और बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलता है। इससे बहुत आराम मिलता है। जैसे मान लीजिए कि अगर आपका सर दर्द कर रहा होगा बहुत जैसे कि कोई भी एलर्जी होता है, यानी कि जब सर्दी खांसी जब स्टार्टिंग हो जाता है, शुरुआत हो जाता है तो पूरा सर दर्द बहुत तेज़ी से सर दर्द करता है और जैसा लगता है कि सर फट जा रहा है जैसा लगता है और बहुत बेचैनी लगता है, पूरा चिड़चिड़ापन आता है। वो सारी चीज़ें अगर इसको 2 खुराक एक बार लेने के बाद इसको पूरा एकदम जो आपको जो है ऐसा लगेगा पूरा हमको कुछ हुआ ही नहीं जैसे लगेगा। हाँ, सर्दी रहेगा लेकिन आपको जो है पूरा एकदम फ्रेशनेस लगेगा, फिटनेस लगेगा, कोई तकलीफ नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। पूरा एकदम जो है माइंड को शांत करके रखता है। इतना बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है, आप लोग भी इसको यूज करके देख सकते हैं। और इसमें इंग्रेडिएंट्स की बात करूं तो इसमें जो है तुलसी, बसाका, यष्टि मधु, कटकरी और त्रिकटो, पिपली और ये सब जो है इसके साथ में इसमें जो है इंग्रेडिएंट्स है, बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है। और इसको जो सिलेक्टेड करके जो है इसमें जो है इंग्रेडिएंट डाला गया रहता है, मतलब जितना मात्रा चाहिए उतना ही इसके अंदर डाला गया रहता है और बहुत बेहतरीन तरीके से इसको बनाया गया है। इसका आविष्कारक हैं डॉक्टर DBA नारायणा, जिन्हें कि 45 साल का तजुर्बा है। उन्होंने इसको आविष्कार किया है और जो है मार्केट में लॉन्च किया है और जो आयुष प्रीमियम का सर्टिफिकेट मिला है। आप देख सकते हैं यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आयुष प्रीमियम का मार्क है। आयुष स्टैंडर्ड का तो हर किसी को वैसे हर किसी प्रोडक्ट को मिल जाता है, लेकिन आयुष प्रीमियम बड़ी मुश्किल से मिलता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आयुष प्रीमियम का मार्क मिला हुआ है। ये देख सकते हैं यहाँ पर कितना शानदार के साथ है। और एलिमेंट वेलनेस प्रोडक्ट 2019 में जो है इकोनॉमिक्स टाइम के तरफ से अवार्ड प्राप्त कर चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं इसका लोगो यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए, और ये मैन्युफैक्चर हुआ है इसे मुल्तानी फार्मास्यूटिकल लिमिटेड से जो है हुआ है। ये इसका मैन्युफैक्चर का मुल्तानी फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड यहाँ से जो है हुआ है। जो कि खसरा नंबर 37 विलेज मक्खनपुर
मोहम्मद आलम शाह, पोस्ट एंड तहसील भगवानपुर, डिस्ट्रिक्ट हरिद्वार, उत्तराखंड 247661। यहीं से ये प्रोडक्ट बनता है और बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है, मार्केट में बहुत लाजवाब प्रोडक्ट है। एक बार आप लोग यूज करके देखिए। अगर आपके घर पे बच्चे जो हैं तो 5 साल से कम वाले बच्चे को मत दीजिएगा, 5 साल से ऊपर के बच्चे हैं उन्हीं लोग को दीजिएगा। 5 साल से ऊपर के बच्चे लोग को आप इसको जो है दे सकते हैं, 5 साल से ऊपर वाले, और आगे चल के जो है 65-70 साल का तो यूज कर सकते हैं, वो सारे लोगों के लिए ये बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है सर। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये कॉफनिल कफ सिरप, ये इस तरह का डिब्बा है और ये बहुत बेहतरीन तरीके से काम करता है, जो कि हमने अभी बताया आप सभी को, और देख सकते हैं। इसी प्रोडक्ट को आप ले सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैं खोल के आपको एक बार दिखा दे रहा हूँ, एलिमेंट वेलनेस कॉफनिल कफ सिरप, इसमें पूरा लिखा हुआ है कॉफनिल कफ सिरप या और कॉफनिल कफ रिलीफ फार्मूला। फ्रेंड्स आज का वीडियो अगर अच्छा लगा होगा आप सभी को तो ज़रूर लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज के लिए इतने ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।